डॉक्टर शरणप्रकाश पाटिल मेडिकल एजुकेशन मिनिस्टर ने आज फ्लड अफेक्टेड एरिया जो चिंचोली तालुका में आता है सेडम कॉन्स्टिट्यूंसी में वहां पर विजिट किया और वहां पर कंसल्टेशन भी किया। कई सारे हाई ऑफिशियल्स के साथ उनकी मीटिंग हुई और अप्रोप्रिएट एक्शंस पर डिस्कशन किया गया। डॉक्टर शरणप्रकाश पाटिल ने फ्लड अफेक्टेड विलेजेस को विजिट करते हुए खास करके सेडम तालुका में कागीना रिवर जो ओवरफ्लो हो चुकी है, फ्लडिंग सिचुएशन हो चुकी थी, विलेजेस और घरों में काफी सारा नुकसान हो चुका है। उन्होंने खुद वहां पर जाकर एरिया वालों से बात किया, गाँव वालों से बात किया, जिसमें बिरनंडी, मिनाहबल, यर्दगा, कुगुंडू, कचूर ऐसे कई सारे गांव हैं जो कि डायरेक्टली पब्लिक के कंसर्न्स में आए और वहां पर ऑफिशियल्स को लेकर उन्होंने विजिट किया। और ख़ास बात सभी तहसीलदार को, असिस्टेंट कमिश्नर को उन्होंने हिदायत दी कि जल्द से जल्द मेडिकल हेल्प, शेल्टर और फूड इन्हें प्रोवाइड किया जाए। 4-5 दिन से कंटिन्यूस बारिश हो रही है, जिसकी वजह से कागीना रिवर फ्लड हो गई है। मलखेड़ एरिया जो है बहुत ज़्यादा वर्स्ट हिट हो चुका है। This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, Mannur Multi-Speciality Hospital, KBN University, Imran Silk House, Bharat Chicken Center, Al Shaykh Group of Institutions, Ideal Vitchi. This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, Mannur Multi-Speciality Hospital, KBN University, Imran Silk House, Bharat Chicken Center, Al Shaykh Group of Institutions, Ideal Vitchi.